आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक कैंडी की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही आसान है। ये बहुत ही फायदेमंद होती है, गले के लिए, खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फायदा करती हैं। ये कैंडी खाने में भी बहुत स्वादिष्ट बनती हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मज़ेदार होने वाली है, तो वीडियो को आप कहीं पर भी स्किप मत करना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, हमारे चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना। तो आइए अब हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने सबसे पहले अदरक को ले लिया है। ये अदरक हमारा 200 ग्राम है। अब सबसे पहले इसको हम छील लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चम्मच लिए, चम्मच की मदद छील लेंगे। ये बहुत ही आसानी से छिल जाता है। इस तरीके से इसको हम अच्छे से छील लेते हैं। अदरक को हमने अच्छे से छील लिया है। अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। इसी तरीके से हम सारे अदरक को काट लेंगे। सारे अदरक को हमने अच्छे से काट लिया है। ये देखिए इस तरीके से। तो मैंने यहाँ पे एक जार लिया है। जार में सारे अदरक को डाल देंगे। अब इसमें हम तुलसी के पत्ते डाल देते हैं। तुलसी हमारी बॉडी के लिए बहुत फायदेमंद होती है, ये तो हम सब जानते हैं। अब इसमें डालेंगे हम 10 से 15 छोटी पीपल। ये मार्केट में इजीली मिल जाती हैं। और डालेंगे इसमें 1 चम्मच अजवाइन। अब इसमें डालेंगे हम 10 से 15 लौंग। अब इसका ढक्कन बंद करके हम इसका एक बारीक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए हमने सभी चीज़ों को पीस लिया है। इसका हमने इस तरीके से पेस्ट बना लिया है। यहाँ हमने एक बर्तन लिया है। इस सारे पेस्ट को हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। गैस हम मीडियम पे रखेंगे और इसको हम लगातार चलाते हुए भून लेंगे। ये अच्छे से भुन चुका है। इसमें डालेंगे हम 100 ग्राम गुड़। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे पेस्ट के साथ। इसको हम ऐसे लगातार चलाते हुए घुलने तक चलाएंगे। गुड़ अच्छे से पिघल चुका है। इसमें डालेंगे अब हम 250 ग्राम चीनी। इसको भी हम लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और चीनी को हम घुलने तक पकाएंगे। चीनी हमारी अच्छे से घुल चुकी है। इसमें 1 कप चीनी और डालेंगे। ये हमने 200 ग्राम अदरक में आधा किलो चीनी डाली है और 100 ग्राम गुड़ डाला है। इसको भी हम लगातार चलाते हुए चीनी को अच्छे से घोल लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम सेंधा नमक 1 चम्मच। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब डालेंगे 1 चम्मच इसमें काला नमक। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देना है। अब इसमें डालेंगे मैं 1 चम्मच आंवला पाउडर। आंवला पाउडर भी हमारे गले के लिए, शरीर के लिए बहुत फायदा करता है। इसकी हम 2 तार की चाशनी तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा तैयार है। गैस हम बंद कर देंगे। यहाँ हमने पॉलीथीन को बिछा लिया है। इसको हम 1 चम्मच लेके इसको हम थोड़ा थोड़ा फैलाएंगे इस तरीके से। ये हमने सारी कैंडियों को बना लिया है। ये एंड में इस तरीके से हो गया तो हमने इसको हाथों से बना दिया है इस तरीके से। इनको हम छुड़ा के दिखाते हैं। ये देखिए इनको हम 10-15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये और अच्छे से सूख जाए। हमने लिया है चीनी का पाउडर।
यहाँ से हम कैंडियों को लेके इस चीनी के पाउडर में डाल देंगे और कैंडी में चीनी के पाउडर को अच्छे से मिला लेंगे। ये हमने सारी कैंडियों की चीनी के पाउडर में मिला दिया है। अब इनको हम निकाल लेंगे। ये देखिए, लग रही है ना ये बाजार जैसी कैंडी। ये सारी कैंडी तैयार है। ये गले के लिए, खांसी के लिए बहुत ही फायदेमंद होती हैं और स्वाद में तो है ही ये लाजवाब। इसको हम एक टिफिन में भर लेते हैं। चीनी के पाउडर से ये आपस में चिपकती नहीं है। ये देखिए।